ये देखिए ये मशीन को ऑपरेट कर रहे हैं। इनका ऑपरेट करने का जो तरीका है सभी लोगों से हटके है। जब ये ऑपरेट करते हैं उनका एक हाथ एयर निकालने पे रहता है और दूसरा हाथ एयर भरने पे रहता है। ज़रा आप देखें गौर से, कितनी शानदार तरीके से कर रहे हैं। इनके काम को एक लाल सलाम। देखिए कितना अच्छे से मशीन ऑपरेट कर रहा है। मशीन ऐसे चल रहा हो जैसे पानी पे जहाज फैल रहा हो।